लियो जी 25 अगस्त ने सुबह 11 बजे हिसार का बस स्टैंड देख सको आप लोग। कितना पानी पानी हो रहा है। बहुत ज्यादा बारिश हुई सुबह सुबह ही 11 बजे। इतनी ज्यादा बारिश हुई, खड़ा खड़ा हुई कमेंट करके बताइए। बस देख लो भाई, कुकर जान ला रही है। फुल बारिश हुई है। अपना बाइक भी खराब हो गया था भाई बारिश में, एक बार तो फिर ठीक हो गया, स्टार्ट हो गया। बारिश देख लो कितनी है, कितना पानी हो रहा है। कम से कम गोड्डा गोड्डा पानी हो रहा है भाई अपने बस स्टैंड पे हिसार। भाई बहुत ज्यादा बारिश है। किन्ना किन्ना कमेंट करके बताइयो, वीडियो शेयर करे करो भाई आप लोग। धन्यवाद, राम राम।